بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق مالک، میرا اور آپ کا مربی ہے. اسی اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعض اس کے آپ کے میرے آقاد ہو، جہاں کے سردار سردار الانبیاء پر کروڑ ہا کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام ہو، صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم. قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں، نوجوان ساتھیوں، قرآن مجید کی دو آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے. یہ وہی دو آیتیں جو ہمارے پچھلے درس میں بھی تھی، پارہ نمبر 3 سورہ بقرہ، سورہ نمبر 2، اس کے سب سے آخری رکوع، رکوع نمبر 40 کی سب سے آخری آیتیں، آیت نمبر 285 اور 286، 285 اور 286. ان دو آیتوں پر ہم نے پچھلے درس میں ان دو آیتوں کے فضائل ہم نے سنے، ان دو آیتوں کے جو فضیلت احادیث مبارکہ میں آئی ہیں ہم نے اس کو سنا. آج ہم ان آیتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، لفظ بہ لفظ، آیت بہ آیت، عنوان بہ عنوان. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ. کیا کہا اللہ نے؟ آمن الرسول، ایمان لے آئے رسول، یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک تعالیٰ ڈائریکٹلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہتا ہے کہ یہ رسول ایمان لے آئے. کس پر ایمان لے آئے؟ بما انزل الیہ، جو کچھ ان کی طرف نازل کیا گیا تھا اس پر ایمان لے آئے. ان پر جو کچھ نازل ہوا وہ کس کی طرف سے نازل کیا گیا ہے؟ من ربہ، جو ان کا رب ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لے آئے ہر اس چیز پر، دماغ کا مطلب ہر اس چیز پر جو ان پر نازل ہوا ان کے رب کی طرف سے. اب چونکہ رسول واحد لفظ ہے یہاں پر، اس لیے خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف اشارہ ہے، اور ایمان لانا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی طرف اشارہ ہے. بما انزل الیہ، جو
कुछ उनकी तरफ नाजिल किया गया उनके रब की तरफ से। अब ये क्या है, किसको कहते हैं जो अल्लाह ने नाजिल किया है आप पर? इसमें वैसे अमूम के अतबार से पहला माना कुरान मजीद है जो कि अल्लाह की तरफ से आप के ऊपर नाजिल हुआ कुरान। इसलिए कुरान मजीद की जो डेफिनेशन आती है, कुरान मजीद किसको कहते हैं, उसकी जो तारीफ आती है वो यही है कि वो किताब या ऐसी किताब जो अल्लाह की तरफ से नाजिल हो, यानी कि मैं रब्बी रब रसूल पर नाजिल हो यानी आपको सल्लम के ऊपर। तीसरी चीज वो नाजिल शुदा हो। चौथी चीज उसको लेकर आने वाले हजरत जिब्राइल अमीन हो अलैहिस्सलाम तस्लीम। ये चार चीजें मिलकर कुरान मजीद की डेफिनेशन बनती है। वही बात जो यहाँ पर अल्लाह ताला कहता है कि ईमान ले आए रसूल उन सब चीज़ों पर जो उन पर नाजिल किया गया उनके रब की तरफ से। अब नाजिल करदा चीज़ें, नुजूल वाली चीज़ें एक कुरान मजीद है। अल्लाह ताला ने यहाँ पर अल्लाह चाहता तो डायरेक्टली ये कह सकता था कि ईमान ले आए रसूल कुरान मजीद पर जो उनके रब की तरफ से नाजिल हुआ। अल्लाह ने ऐसा नहीं कहा। कुरान मजीद की बहुत सारी ऐसी आयतें हैं, ऐसे मकामात हैं जहाँ पर अल्लाह ने ये नहीं कहा कि नाजिल करदा चीज़ मतलब कुरान। सिर्फ कुरान मजीद को अल्लाह तबारक तआला ने नाजिल करदा चीज़ नहीं कहा। यकीनन कुरान मजीद अल्लाह की तरफ से नाजिल की गई है, मगर सिर्फ कुरान मजीद को नाजिल करदा समझना ये ईमान के खिलाफ है। इस चीज़ के खिलाफ है। कैसे मालूम हुआ ये मसला? इसी आयत से। आमन रसूल, रसूल ईमान ले आए जो कुछ उनकी तरफ नाजिल किया गया। मालूम हुआ जहाँ कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है वहीं पर दूसरी चीज़ें भी अल्लाह की तरफ से रसूल पर नाजिल हुआ करती थी। ये ईमान है। जो कुछ रब की तरफ से नाजिल हो उसको मानने का नाम ईमान है। अब ये बात इसलिए बयान कर रहा हूँ क्योंकि गुमराही होती है इंसान को, मौत तक नहीं छूटती। अगर गुमराही पर अगर मौत हो जाए तो इंसान काफिर या मुशरिक मर जाता है। लोग बाज़ लोग कहते हैं कि सिर्फ कुरान मजीद पर ही ईमान लाना चाहिए कि अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा है। बाज़ लोगों ने ऐसे बाज़ाब्ता अल्फाज इस्तेमाल किए, यहाँ तक कि बाज़ किताबों में भी ऐसे जुमले मिलते हैं। अल्लाह हिदायत दे ऐसे लोगों को, कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ कुरान मजीद पर ही ईमान लाना चाहिए कि अल्लाह की तरफ से नाजिल की गई है, और अहादीस मुबारका को कुरान जैसा नहीं समझना चाहिए और न ही उसको नाजिल शुदा समझना चाहिए, क्योंकि हदीस है वो नबी का कौल फेल और अमल होती है जो कि एक इंसान का अमल है। क्या कहा? जो कि एक इंसान के अकवाल अफाल और उनके तकरीरात होते हैं, इसलिए उनको अल्लाह की तरफ से कुरान की तरह उस पर ईमान नहीं लाना चाहिए। गोया कि हदीस पर, ये हदीस की किताबों पर कुरान की तरह ईमान नहीं लाना चाहिए। ये मुगालता इन्हें क्यों हुआ? आइए इन गलतफहमियों का भी इजाला करते हुए चलें। ये मुगालता इन लोगों को इसलिए हुआ क्योंकि कुरान मजीद को अल्लाह तबारक व तआला ने लफ्ज ब लफ्ज, हर्फ ब हर्फ महफूज कर दिया। जिस तरह सहाबा के दौर में इसकी तिलावत और इसका माना मफहूम महफूज है, आज तक भी महफूज होता आ रहा है, जिसको अमले तवातुर कहते हैं, यानी नकल दर नकल, नकल दर नकल, पीढ़ी दर पीढ़ी हम तक पहुँचा। अहादीस के मामले में भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही हुआ है, मगर कुरान मजीद जिस तरह 6,666 आयतों में यानी कुल 114 सूरतों में यानी 30 पारों में है, उस तरह अहादीस का मामला नहीं है। अहादीस बहुत ज़्यादा है, अहादीस बहुत ज़्यादा होने की वजह से एक किताबी शक्ल नहीं दी जा सकती थी, क्योंकि एक अहादीस में नबी करीम सल्लम की नबूवत की ज़िंदगी, यहाँ तक कि नबूवत से पहले की ज़िंदगी भी महफूज है। इनको एक किताबी शक्ल देना और उसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ महफूज करना, इसको आम तौर पर अकल कबूल भी नहीं करती है।
यकीन अल्लाह चाहता तो ऐसा भी कर सकता था, पर अल्लाह तबारक ताला ये देखना चाहता है कि वो लोग जो मेरे नबी को बज़ाहिरी निगाहों से नहीं देख रहे हैं, मैं नबी के दौर में नहीं होंगे, बाद के दौर में आएंगे, वो सिर्फ मुझ अकेले पर ईमान लाएंगे या मैं नबी पर भी ईमान लाएंगे। अल्लाह को ये आजमाना था, देखना था अल्लाह को, क्योंकि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो लोग होंगे वो जाहिर सी बात है कुरान के नुज़ूल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होते हुए देखेंगे तो कुरान पर ईमान लाएंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जिंदा हो जा रहे हैं, बैठे हुए हैं, कुरान मजीद की तिलावत करके सुना रहे हैं, तो जाहिर सी बात है नबी को भी मानेंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर किसी बात का हुक्म दे जो कि हदीस मुबारक है, हालांकि कुरान की आयत में कहीं नबी का हुक्म मैच नहीं खा रहा है, बहुत सारी ऐसी हदीस है जो कुरान मजीद की आयतों से मैच नहीं खाती है, वह नबी कह रहे हैं जिंदा है सामने मौजूद है इसलिए मान लेंगे, मौजूद है। मगर वो लोग जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद आए, अब वो इन दो हस्तियों पर ईमान कैसे लाएंगे, एक है कुरान मजीद और दूसरा है प्यारे आका सल्लम पर यानी अल्लाह उसका रसूल। अब कुरान तो लफ्ज़ बलफ्ज़ महफूज है हमने तवातुर की शक्ल में, मगर नबी पर ईमान कैसे लाए, अहादीस का जो जखीरा है उसको तो इंसानों ने अपनी याददाश्त से लिखा है, ऐसा भी एक मुकालिता है, इंसानों ने अपनी याददाश्त से लिखा है कहते हैं, जबकि लिखा नहीं है, महफूज किया इंसानों ने अपनी याददाश्त से, क्या किया, वही जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था वही महफूज हो गया। जैसा एक मिसाल दे देता हूँ आपको कि कुरान मजीद तो कहता है कि पांच वक्त की नमाजें फर्ज हैं, मैं पूरे कुरान मजीद में इस बात का जिक्र कहीं नहीं है कि फजर भी एक नमाज का नाम है जिसमें दो रकात सुन्नतें हैं और दो रकात फर्ज हैं, कुरान मजीद में कहीं नहीं है। जोहर की चार रकात फर्ज पढ़ी जाए कुरान मजीद में कहीं जिक्र नहीं है, असर की चार रकात फर्ज पढ़ी जाए कुरान मजीद में कहीं जिक्र नहीं है, मगरिब में तीन रकात फर्ज पढ़ी जाए इसका भी जिक्र नहीं है, ईशा के चार रकात फर्ज और वितर पढ़ी जाए जो कि वाजिब है फर्ज के नजदीक का जिसका दर्जा है कुरान में जिक्र नहीं है, मगर अहादीस मुबारका में इसका जिक्र मौजूद है। अब कैसे मानेंगे, अगर सिर्फ कुरान मजीद अल्लाह की तरफ से नाजिल किया होता तो इन पांच वक्त की नमाजों को, इनकी तादाद को, इनके सुनन और इनके नवाफिल को कैसे मानेंगे, तो नबी पर ईमान कैसे लाए, क्योंकि ईमान जब तक के अल्लाह पर और वक्त के नबी पर न लाया जाए ईमान मुकम्मल नहीं होता। आज के दौर में अगर नबी पर ईमान लाना है तो यकीन जानिए दोस्तों प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का मतलब है अहादीस मुबारका का इकरार करना, उन अहादीस के जखीरों का, उन किताबों को मानना जो मौजूद है। तो एक मुगालिता क्या रहा, इस बात का रहा कि कुरान लफ्ज़ बलफ्ज़ हर्फ हर्फ महफूज है पर अहादीस किताबें बहुत ज़्यादा होने की वजह से इस पर शक किया गया। दूसरा एक मुगालिता और गलतफहम ये है कि कुरान तो लफ्ज़ बलफ्ज़ है और हर बात सच्ची है, अहादीस मुबारका के ज़खायर में, अहादीस की किताबों के ज़खायर में बहुत सारी झूठी मनगढ़ंत ज़ईफ़ मौजू मुअव्वल मतरूक मुनकर अहादीस मौजूद है। अगर अहादीस की किताबों को माना जाए तो उन हदीस की किताबों को मानना ज़रूरी है, ये मुगालिता है असल में, इसकी वजह से कुरान जैसा ईमान नहीं लाना चाहते। मैं कहता हूँ अल्लाह के बंदो, उन हदीस की किताबों पर कुरान जैसा ईमान ना लाओ। जिस तरह कुरान ये जो किताब है इसको आप जिस तरह मान रहे हैं मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह, उस तरह हदीस की किताबों को मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह किताबों को कुरान जैसा ना मानो, उनके अंदर जो सही अहादीस है उनको मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह मानो, उनको भी कुरान जैसा दर्जा दो। किनको, उन हदीस की किताबों में जो सही अहादीस है, यह है बहुत बड़ा फर्क, ये और गलत फहमी का यह है इजाला। लोगों ने क्या किया, खुद भी गलत समझा और दूसरों को भी मुगालते में डाल दिया, कहा हदीस की किताबों को हम सही कैसा समझे जबकि उसमें ज़ईफ़ भी है मौज़ू भी है मनगढ़ंत हदीसें भी है शियाओं की लिखी हुई क्या क्या हदीसें भी है, हो सकता है, मगर जो हदीस सही है हम उसका इनकार कैसे करेंगे।
जैसा कि मैंने कहा जोर की चार रकात फर्ज पूरे कुरान में कहीं नहीं है, पर हदीस मुबारक में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार रकात जोहर की नमाज पढ़ी। इसी तरह सिजदे सहू जोहर की चार रकात पे ज्यादा है, सिजदे सहू कुरान मजीद में कहीं जिक्र नहीं कि सिजदे सहू क्या और कैसे किया जाए, पर हदीस मुबारक में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा जोहर की चार रकात के लिए खड़े हुए दो ही रकात पढ़ ली, सलाम भी फेर दिया। हदीस में जिक्र है, इस हदीस से सबसे पहला मसला क्या मालूम हो रहा है कि आप सल्लम ने चार रकात जोहर की नियत की थी, जोहर के चार रकात। सहाबा ने पूछा अल्लाह रसूल नमाज कम हो गई या भूल गए, सल्लम को याद आया कहा नहीं नमाज कम नहीं हुई है मैं भूल गया असल में, फिर बुलाया बाकी जो बची हुई नमाज है वो पढ़ी और सिजदे सहू किया। ये सही मुस्लिम की हदीस, बुखारी वगैरह दूसरे हदीस किताबों में हदीस मौजूद है। इस हदीस से क्या मालूम हुआ, जोर के चार रकात है। इस तरह असर की ये सारी चीजें हमें सही अहादीस में मिलती है, मालूम हुआ सही अहादीस जो सनदन सही साबित हो वो क्या है मुनज्जल मिन अल्लाह होते हैं। इसकी क्या दलील है, वही दलील जो अबू दाऊद की बारहा पेश करता रहता है। आप सल्लम क्या कहते हैं अनाउतीतुल कुरान, सही हदीस है अनाउतीतुल कुरान, मैं कुरान दिया गया हूँ वभी मिथलिही मआह मआहू यानी इसके साथ इस जैसी एक और चीज दिया गया हूँ, वो क्या है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि कुरान दिया गया हो इस जैसी ही, यानी कुरान पर जिस तरह ईमान ला जाए उस तरह एक और चीज है, एक ही चीज है वो, उस पर भी ईमान लाना चाहिए, वो है आप सल्लम के अहादीस अकवाल अफ़ाल और तकरीरात। और आपको मालूम है बहुत सी हदीस किताब में हदीस आई है, अबू दाऊद का हवाला मैं दे रहा हूँ, अबू दाऊद में हदीस आप सल्लम ने कब कही क्या पसे मंजर उसका कंटेक्स्ट क्या है पता है, आप सल्लम टेक लगाकर बैठे हुए थे, आप सल्लम ने कहा कि लोगों मेरे बाद एक जमाना आएगा कुछ ऐसे लोग पैदा होंगे, गौर कीजिए हदीस के अल्फाज पर, कुछ ऐसे लोग पैदा होंगे जो कहेंगे, जो ये कहेंगे कि लोगों जो कुछ कुरान में मौजूद है उसी को पकड़ लो, क्या कहेंगे जो कुछ कुरान में मौजूद है उसी को पकड़ लो, कुरान जिसको हलाल के उसको हराम समझो, कुरान जिसको हराम के उसको हराम जानो। इतना कहा था सल्लम ने और टेक लगाए थे, उठकर बैठे अलर्ट किया लोगों को, बुतरप्पा किया और कहा लोगों इन लोगों के पीछे ना चलना, अनाउदीदुल कुरान देखो सुनो मैं कुरान दिया गया हूँ अभी मिथली ही मैं इसके साथ ही जैसी एक और चीज दिया गया, यानी कुरान ही सब कुछ नहीं है, कुरान के साथ अहादीस मुबारका बड़ा अहम रोल अदा करती है। इसलिए कुरान मजीद की बहुत सारी आयत ऐसी है जाहिर जाहिरी अल्फाज से समझ में नहीं आती है या माना मफहूम भी गलत समझ में आ जाता है, तो सिर्फ गौर फिक्र तदब्बुर और अकल कुछ काम नहीं आती अहादीस मुबारका के बगैर। तो ये मुगालिता इसलिए दूर किया मैंने लोगों का, इसका इजाला इसलिए किया कि अल्लाह कहता है ईमान ले आए रसूल जो कुछ उन पर नाजिल किया गया है, यहाँ पर अल्लाह ने कुरान नहीं कहा बल्कि जो कुछ नाजिल सुना है। यही वजह है कि अगर आप उस आयत पर भी गौर करें जिसको बारहा लोग पेश करते हैं अहदीस के रद में, अहदीस की किताबों के रद में, वो ये कहते अल्लाह ने कहा इन्ना नहनु नज़लनाहु ज़िक्र वइन्ना लहू लहाफ़िज़ून, और उसका तर्जुमा इस तरह करते हैं बेशक हमने इस कुरान को नाजिल किया है इसलिए हम इसकी हिफाजत हम ही करेंगे, जबकि इसका तर्जुमा ये नहीं है इन्ना नज़लना हुज़्ज़िक्र, इन्ना नज़लना लहुज़्ज़िक्र, बेशक हम ही ने इस जिक्र को नाजिल किया है। क्या कहा अल्लाह ने, बेशक हम ही ने इस जिक्र को नाजिल किया है, वन्ना लहू लहाफिज़ून, इस जिक्र की हिफाजत करने वाले भी हम ही हैं। जिक्र अल्लाह ने लफ्ज इस्तेमाल किया जो कुरान और अहादीस दोनों पर इसका शुमूल है, दोनों पर ये शामिल है, कुरान का जिक्र नहीं है। बहुत सारी और बहुत सारी आयतें हैं जहाँ पर सिर्फ कुरान का जिक्र नहीं बल्कि जिक्र यानी कि अल्लाह की याद, अल्लाह की नसीहत, अल्लाह के अहकाम इस तरह
कहा गया है। इसी तरह बहुत सी जगह पर अल किताब वल हिकमा अल्लाह ने कहा, किताब और हिकमत, किताब और हिकमत यानी किताब यानी कुरान मजीद और अहदीस मुबारका, बहुत सी जगह पर अल्लाह ने जिक्र किया। तो ईमान लाना इस बात का नाम है कि कुरान को माना जाए और साथ ही साथ पहले आकाम की ज़िंदगी सीरत मुबारका यानी कि आप सल्लम के अकवाल अफ़ाल और तकरीरात पर भी ईमान लाया जाए जो कि अहादीस की किताबों की शक्ल में मौजूद है। फिर आगे अल्लाह कहता है वलमुमिनून, जिस तरह नबी ईमान ले आए उनके साथ वाले मोमिन भी ईमान ले आए। यहाँ पर इशारा बिलखसूस सहाबा की तरफ है, बिलखसूस सहाबा की तरफ है, और इसमें उमूमी तौर पर हर उस शख्स का जिक्र है जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आए, यानी कि कुरान मजीद और अहादीस मुबारका पर ईमान ले आए, हर उस शख्स का जिक्र है वो मोमिन। मालूम हुआ कि अल्लाह पर ईमान लाना और वक्त के नबी पर ईमान लाना ये ईमान की सबसे पहली इब्तिदा, ईमान की सबसे पहली इब्तिदा है। आगे अल्लाह कहता है कुल्लुन आमना बिल्लाह, ये जो ईमान ले आए हुए लोग हैं रसूल और उनके साथ वाले किन किन चीजों पर ईमान ले आए, कुल्लुन आमना बिल्लाह, ये ईमान ले आए अल्लाह पर, वो मलाइकते और उसके फरिश्तों पर, वो कुतुबी किताब की जमा कुतुब, रसूल की जमा रसूल, किताब की जमा कुतुब और उसकी किताबों पर ईमान ले आए, व रसूलिह और उसके रसूलों पर ईमान ले आए। तो रसूल और ईमान वाले किन किन चीज़ों पर ईमान ले आए, अल्लाह पर, अल्लाह से क्या मुराद है, अल्लाह पर ईमान लाना किसको कहते हैं, अल्लाह को अल्लाह के ज़ाती नाम के साथ साथ उसके सारे सिफाती नाम के साथ मानना, ये अल्लाह है। सिफाती नाम क्या है, सिंपल डेफिनेशन, सिंपल कंटेक्स्ट में ये बात समझा रहा हूँ। अल्लाह को मानने से क्या मुराद है, अल्लाह पर ईमान लाने से क्या मुराद है, अल्लाह को उसके ज़ाती नाम के साथ सिफाती नाम को मानना, उन पर ईमान लाना। अल्लाह का ज़ाती नाम अल्लाह है, अल्लाह को अल्लाह नाम से अगर कोई नहीं जानना चाहता उसका ईमान ईमान ही नहीं है, ये अल्लाह का ज़ाती नाम है, साथ ही साथ उसके सिफाती नाम के साथ उसको मानना जानना उन पर ईमान लाना, जैसा कि अल्लाह अल हय्यू है जिंदा है, उसको मानना, जहाँ इसको मानना ये तौहीद है, वहीं इसके बरखिलाफ एक और चीज़ है जिसका कुरान बारह जिक्र करता है, वो है शिर्क। जहाँ अल्लाह को अल हय्यू मानना है वहीं पर यह भी मानना है कि कोई और हय्यू नहीं है, अल हय्यू कहते हैं जो हमेशा जिंदा है, पहले भी जिंदा था आज भी जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा, इसको कहते हैं अल हय्यू, जिंदा रहने वाली जात, ऐसी हस्ती और कोई नहीं है, ये भी ईमान लाना। इसी तरह अल्लाह की एक सिफत है मुतसर्रिफ, यानी कायनात में तसर्रुफ करने वाला, हवाओं को चलाने वाला, बादलों को चलाने वाला, बारिश का बरसाने वाला, खेती से अनाज गल्ला उगाने वाला, इंसानों के दिलों में मोहब्बत और नफरत डालने वाला, हिदायत और गुमराही देने वाला, लोगों को औलाद बच्चे देने वाला, मुसीबतें दूर करने वाला, मुसीबतें डालने वाला, बीमार करने वाला, शिफा देने वाला, इसको क्या कहते हैं तसर्रुफ। इसका मालिक कौन, अल्लाह। ऐसी हस्ती कोई नहीं है, किसी में ये सिफात अगर देखी जाए, सिफत, वो शख्स मुशरिक हो जाता है। जैसा कोई शख्स ये कहे कि फला बाबा के दरबार में जाकर अगर दुआ की जाए बारिश नहीं हो रही है तो बाबा अल्लाह से डायरेक्टली दुआ कर लेंगे तो बारिश हो जाएगी, फला बाबा के दरबार में अगर पांच जुमरा चला जाए बेटा नहीं हो रहा है तो बेटा हो जाएगी, तसर्रुफ है जो उस हस्ती में देखा जा रहा है, ये शिर्क है। ये क्या है, ईमान, कौन सा, आमन बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान लाना, इन सिंपल मैंने बतला दिया। वो मलाइकते, कितना बड़ा अकीदा है ये, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लाना कितना बड़ा अकीदा है, इसके बगैर ईमान ही मुकम्मल नहीं होता। क्या है फरिश्ते, अल्लाह ने तीन किस्म की मखलूकात पैदा की जितना जिक्र अहदीस मुबारका में आता है, कुरान में आता है। सबसे पहली मखलूक है फरिश्ते,
ये मखलूक है, याद रखिए क्या है ये मखलूक, ये नूरी मखलूक, अल्लाह ने नूर से इन्हें पैदा किया है। दूसरी मखलूक है नारी मखलूक, जो आग से पैदा की गई है, जिन है, जिन्नात है ये। तीसरी मखलूक है खाकी मखलूक, जो खाक से, मिट्टी से पैदा की गई, यानी इंसान। फरिश्तों पर ईमान लाना से मुराद फरिश्तों को उसी तरह मानना जिस तरह कुरान मजीद और अहदीस मुबारका में इनका जिक्र आया है। बारह से पहले भी इस बात का शायद मैं तस्करा किया, एक बहुत बड़े आलिम हो गुजरे हिंदुस्तान के, अल्लाह उनके पीछे चलने वालों को हिदायत से नवाजे। उन्होंने एक कुरान की तफसीर लिखते वक्त एक बात लिखी, कहा कि मैंने बहुत मुताल्लिया किया, बहुत इल्म हासिल किया, फरिश्ते क्या हैं वो बतला रहे हैं। फरिश्ते ये हैं कि वो एक सिर्फ कुव्वत और ताकत का नाम है जो इस कायनात में है। क्या कहा? किसी मखलूक का नाम नहीं, सिर्फ एक कुव्वत और ताकत का नाम है। हो गए गुमराह, सही अकीदे से भटक गए तो हो गए गुमराह। जबकि फरिश्ते अल्लाह की मखलूक हैं, अल्लाह के अहकाम बजा लाते हैं, जिस तरह वही लाने वाले फरिश्ते कौन, जिब्रील सलाम, बारिश बरसाने वाले अलग फरिश्ते, सूर फूकने वाले अलग फरिश्ते, मलकुल मौत जान निकालने वाले अलग फरिश्ते, इसी तरह अहमाल के ले जाने वाले अलग फरिश्ते, अहमाल के लिखने वाले अलग फरिश्ते। अहादिस में कई यो जगह पर इस बात का जिक्र है, कुरान मजीद ने भी कहा किरामन कातिबी, ये वो फरिश्ते हैं जो इंसान के ऊपर मुकर्रर है, जिसके अमाल लिखते हैं। इनका इनकार इंसान को काफिर बना देता है। ये ईमान है फरिश्तों को जूं का तू मानना, वह कुतुबी ही उसकी किताबों को मानना कि अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा हैं किताबें, सिर्फ कुरान नहीं बल्कि कुरान जिन जिन किताबों का है, जिन जिन किताबों का इशारा करता है उनको भी मानना। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस मुबारका में जिन किताबों का, जिन सहीफों का जिक्र किया उनको भी मानना कि अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा है, ये अल्लाह की किताबों पर ईमान लाना है। इसके बहुत सारे माने मफहूम हो सकते हैं, मैं वही माने मफहूम बतला रहा हूँ जो अभी फिल वक्त यहाँ पर ज़रूरी है, वरना इससे और बहुत सारे मसाइल निकाल कर बहुत सारे माने बयान की जा सकते हैं। किताब पर ईमान लाना यानी उसको पढ़ना, उसको समझना, उस पर अमल करना, ये ईमान लाना है। और रसूली, रसूल से कहा जा रहा है, गौर कीजिए, रसूल से कहा जा रहा है ये रसूल पर ईमान लाते हैं, मतलब नबी सल्लम इस बात पर ईमान लाए कि उनसे पहले बहुत सारे रसूल हो गुजरे हैं। आप सल्लम ने माना तो आप सल्लम का भी ईमान मुकम्मल हुआ, अगर नबी सल्लम ये कहते हैं कि इससे पहले कितने नबी आए पता नहीं, मैं आखिरी नबी हूँ, होता है ना, नऊज़ बिल्लाह, अगर इस थोड़ा इस जाविये से अगर इस बात को सोचा जाए कि ही प्रिटेंडेड टू बी ही इज ए नबी, उन्होंने ऐसा गुमान किया, नऊज़ बिल्लाह, बात समझाने के लिए कह रहा हूँ, कि वो नबी है, यानी अपनी तरफ से अगर उन्होंने दावा किया होता तो इसके इम्कान होते कि इससे पहले रसूलों का इनकार कर देते। जिस तरह आज कोई अपने आप को भगवान समझता है तो दूसरे भगवानों की तदलील करता है, दूसरे भगवानों का इनकार भी करता है, क्योंकि उसके अंदर उसका घमंड और तकबर आ जाता है, वो अपने आप को ही सब कुछ समझता है। जो खुद से दावा करे वो पिछली चीज़ों का इनकार करने के ज़्यादा इम्कान आते हैं, पर रसूल का ईमान भी अल्लाह कहता है, लगनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान भी उस वक्त तक मुकम्मल न हुआ जब तक कि पिछले रसूलों को न माना जाए। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी और साथ वाले ईमान वाले भी कयामत तक उनके मुत्तबा उनके उम्मती भी पिछले रसूलों को जब तक रसूल न माने तब तक ईमान मुकम्मल नहीं होगा। इसको आमतौर पर ईमान मुजमल कहते हैं, यानी जो कंसाइज मुख्तसर जो ईमान है, इसका जिक्र एक हदीस मुबारका में है, उसको हदीस जिब्राइल कहते हैं, सही बुखारी की हदीस है। इंशाल्लाह कोशिश करते हैं आज इन दो आयतों को समझने की, अगर ज़्यादा तफसील चलती है तो इंशाल्लाह अगले दर्स में भी इसको लेंगे, मगर बातों को समझना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि इन दो आयतों की फजीलत यह है कि अल्लाह ने अपने अर्श के नीचे के ख़जानों में से इन दो आयतों को अल्लाह ने दिया है, ख़ास तौर पर तोहफे के तौर पर मेराज में, जहाँ नमाज का तोहफा मिला वहीं इन दो आयतों का भी तोहफा मिला, तो इनकी बड़ी अहमियत, इसलिए ज़्यादा गहराई से भी समझने की कोशिश करेंगे। तो इस बात का जिक्र हदीस जिब्राइल के अंदर आया है, बुखारी मुस्लिम वगैरह में हदीस है,
हदीस जिब्राइल यानी जिब्राइल अमीन इंसानी शक्ल में आप सल्लम के पास आए, दो जानू होकर आप सल्लम के आगे बैठ गए। साहबा कहते हैं कि हमने उस शख्स को देखा, लगता नहीं था कि वो मुसाफिर है, क्योंकि मुसाफिर सफ़र के कोई असरात उसके चेहरे, उसके बदन, उसके कपड़ों पर नज़र ना आ रहे थे, बिल्कुल पॉश फ्रेश थे। आप सल्लम के आगे बिल्कुल दो जानू होकर बैठ गए, जिस तरह कोई शागिर्द अपने उस्ताद के आगे या कोई सीखने वाला सिखाने वाले के आगे बैठता है। सवाल किया कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मल ईमान, ईमान क्या है? बात ईमान का जिक्र है। आप सल्लम से जिब्रील अमीन ने भी अलैहिस्सलाम तस्लीम यही सवाल किया, मल ईमान, ईमान क्या है? तो आप सल्लम ने कहा, ईमान ये है कि तुम अल्लाह पर ईमान लाओ, अल्लाह पर ईमान लाओ, उसके फरिश्तों पर ईमान लाओ, उसकी किताबों पर ईमान लाओ, उसके रसूलों पर ईमान लाओ, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान लाओ जो अल्लाह की तरफ से है, तकदीर पर ईमान लाना। छठी चीज, आखिरत के दिन पर ईमान लाना के मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी चीज़ों का जिक्र किया यहाँ पर, कितनी चीज़ों का जिक्र है? चार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो चीज़ों का जिक्र ज़्यादा किया जो आमतौर पर कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में इसका जिक्र मिलता है। छह चीज़ों के मानने का नाम ईमान है, ये हदीस मुबारका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। बहरहाल उसके बाद और दो सवाल किए जब चले गए। हाँ, ख़ास बात उस हदीस की यह है कि जब भी आप सल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम के सवाल का जवाब देते, उस नए आने वाले शख्स के सवाल का जवाब देते, तो जवाब में वो शख्स कहता कि आपने सच कहा, आपने सच कहा। साहबा कहते हैं हमें बड़ी हैरत हो रही थी कि जो सवाल पूछने के लिए आया, जाहिर सी बात है वो मोहताज होगा, जाहिर सी बात है उसको किसी बात का इल्म ना होगा, मगर ये कैसा साहिर है कि सवाल भी करता है और जवाब मिलने पर कहता है कि तुमने सच कहा, मतलब इसको जवाब पहले से मालूम था। जब वो चले गए तो असल ने कहा कि जिब्रील अमीन थे जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए थे, सवाल और जवाब के जरिए से तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए। दीन की बुनियादी चीज़ों को जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सवालात के जरिए से इस उम्मत को सिखाया। तो छह चीज़ों के मानने का नाम ईमान। ला नुफर्रिक बैन अहद मिन रुसुलि, ला नुफर्रिक, हम तफरीक नहीं करते, नुफर्रिक फर्क से बना हुआ लफ्ज, हम फर्क नहीं करते, अहद किसी में भी, मिर रसूलि अल्लाह के रसूलों में से, किसी भी रसूल में हम फर्क नहीं करते। बहुत बड़ा अकीदा है, इतना बड़ा अकीदा है, इतना बड़ा अकीदा है कि बहुत सारे लोग ऐसे मसाइल को समझ भी नहीं पाते। किसी रसूल में फ़र्क नहीं करते, ये अल्लाह तआला अकीदा दे रहा है, ईमान दे रहा है, ईमान की कसौटी दे रहा है कि ईमान वाले ये दावा करते हैं, ये अकीदा रखते हैं, ये ईमान रखते हैं कि ये रसूलों के दरमियान किसी किस्म का फ़र्क नहीं करते। किस एतबार से कहा जा रहा है? रिसालत के एतबार से। किस एतबार से? रिसालत के एतबार से किसी रसूल में फ़र्क नहीं है, कोई बड़ा कोई छोटा नहीं है, हर रसूल अपनी जगह पे रसूल है। क्योंकि रिसालत ये एक डेजिग्नेशन है, ये एक पोस्ट है जो अल्लाह तआला पूरे इंसानों में चुनता है कि किसको रसूल बनाया जाए। जब अल्लाह तआला चुनता है तो उन्हें रिसालत से नवाजता है, रसूल बना देता है। तो रिसालत के एतबार से किसी रसूल में कोई फर्क नहीं है, सारे रसूल एकसा हैं। रही बात फजीलत की, गौर से सुने इस बात को, रही बात फजीलत की, जहां कहीं कुरान मजीद में जिस रसूल का, जिस नबी का जिक्र आया कि वो यहाँ ऐसे हैं, हम ईमान लाएंगे, क्योंकि हम पहले से अल्लाह किताब और ईमान ला चुके हैं। जहाँ गए हदीसों में आया कि फला रसूल ऐसे, फला रसूल की फजीलत, हम ईमान लाएंगे, उसको मान लेंगे। लेकिन डेजिग्नेशन, पोस्ट और दर्जे के एतबार से सारे रसूल एक्सा, ठीक है। इसी तरह हदीस मुबारक में आप सल्लम के आता है, आप सल्लम कहते हैं कि लोगों मुझे
मूसा बिन इमरान अलैहिस्सलाम तस्लीम पर फजीलत न दो, मुझे मूसा अलैहिस्सलाम पर फजीलत न दो। असल में एक मुसलमान और यहूदी का झगड़ा हो रहा था, दोनों आपस में एक दूसरे पर इस बात पर झगड़ रहे थे कि मेरा रसूल बड़ा तेरा रसूल बड़ा। आप सब के बात पसंद नहीं आई और कहा कि मुझे फजीलत न दो। बतला नहीं मकसूद था कि अंबिया में मेरा नबी बड़ा तेरा नबी बड़ा, इस बात पर झगड़ा न करो। अंबिया रसूल सब एक सा होते हैं रिसालत के एतबार से, नबूवत के एतबार से। फजीलत अगर है तो किस बात की है? जहाँ अल्लाह उसके रसूल ने कहा कि फला नबी ऐसे हैं, फला नबी ऐसे हैं। जिस तरह आसम के ताल्लुक से कुरान ने कहा आसलम खातिमुल अम्बिया है, ये फजीलत आसम की, यानी सारे अम्बिया का खत्म आखिरी नबी। इसी तरह आसम सरदारुल अम्बिया है, ये फजीलत आसम की, आसम को सारे नबियों पर सरदारी मिली। इमामुल अम्बिया है, किस बात पर? आसम बैतुल मुकद्दस में मस्जिद अक्सा में सारे अंबिया की इमामत करते हैं, ये इमामुल अंबिया, ये फजीलत आसम को मिली। इस एतबार से आसम अफजल, मगर मेरा नबी बड़ी बड़ा, तेरा नबी बड़ा, फला नबी बड़े, फला नबी छोटे, अल्लाह ने इस बात से मना किया कि ऐसा रसूलों में तफरीक ना करो। वकालू, इससे पहले बहुत सारे हमारे दुरुस इस ताल्लुक से हुए हैं जिसमें खुसूस एतबार से इस अकीदे पर मैंने काफ़ी तफसली रोशनी डाली है कि रसूलों में तफजुल के क्या माने और मफहूम हैं। आगे अल्लाह कहता है وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ। और ईमान वाले, ईमान वालों ने ये भी कहा, बड़ी गौर करने की आयत है, وقالوا माजी का सगा है ना, इन लोगों ने कहा, इन सब लोगों ने, इशारा है सहाबा की तरफ, मोमिनों की तरफ, यानी कि सहाबा की तरफ, इन लोगों ने कहा, क्या कहा? समिना, हमने सुन लिया अल्लाह के अहकामात, अतअना, और उसकी हमने इताअत कर ली, गुफरानक, ऐ हमारे रब तू हमें बख्श दे, गुफरानक रब्बना इलैकल मसीर, और हमें तेरी तरफ लौट कर आना है। अब वो हदीस याद कीजिए जिसमें आप सल्लम कहते हैं, तिरमिज़ी की हदीस, इससे पहले अरबी मतन के साथ मैंने आप क्या क्या रखा, क्या कहते आप कि इस कायनात की तख्लीक से पहले 1000 साल पहले अल्लाह ने एक किताब लिखी, उस किताब में ये दो आयतें थी, ये दो आयतें अल्लाह ने लिखी थी, सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें, उसको अल्लाह ने नाजिल किया आप के ऊपर, अल्लाह के अर्श के नीचे के ख़जाने से आए थे। गौर करने की बात यह है, दूसरी हदीस में आता, क्योंकि सही मुस्लिम की हदीस है, इंशाल्लाह पढ़ के सुनाऊंगा मैं, उस हदीस में क्या सही मुस्लिम की, कि जब यह आयत नाज़िल हुई, आयत नंबर 284 जिसमें अल्लाह ने कहा कि अल्लाह तुम्हारे दिलों के अंदर जो आने वाले ख्याल आते उसका भी हिसाब किताब लेगा, तो सहाबा डर गए, आप सल्लम के आगे आकर कहा कि अल्लाह ताला ने अब तक जितने अहकाम नाजिल किए थे हम उसकी इस्तेआत रखते थे, अमल करते थे, मगर अब अल्लाह ने ऐसी आयत नाजिल की जिसकी इस्तेआत हमें नहीं है। असलम गुस्सा हो गए, थोड़ा सा नाराज़गी इजहार किया और कहा, क्या तुम उन लोगों की तरह कहना चाहते हो जो इससे पहले अहले किताब हो गुजरे, कि अल्लाह ने जब अहकाम नाजिल किए तो उन्होंने कहा समिना, हमने सुन लिया, वो असोना, और हम नाफरमानी करेंगे, क्या तुम अहले किताब की तरह इस तरह की बातें कहना चाहते हो? ऐसा न कहो, बल्कि ये कहो समिअना व अतअना गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर, अल्लाह हमने तेरे अहकाम सुन लिए और हमने उनकी इताअत कर लिया है, हमारे रब तो हमें बख्श दे और हमें तेरी तरफ लौट रहा है, तेरी तरफ लौट कर आना है। सहाबा कराम को जब आप सल्लम ने ये विर्द, ये जिक्र, ये दुआ जब सिखाई तो हर एक की जुबान पर मदीना में बस यही अल्फाज घूम रहे थे, हदीस के अल्फाज ऐसे ही मुस्लिम के अल्फाज, मिन अतरिहा, इसके असर से अल्लाह तबारक तआला ने ये दो आयतें नाजिल की और उस हुक्म को मनसूख कर दिया, ये दो आयतें आमन रसूल वाली सूरह बकरा, उसके असर से। हैरत अंगेज बात है ना इस बात पर कि मामला कई जमाने के बाद, कई अरसे के बाद हो रहा है कि आयत 284 नाजिल हो रही है, सहाबा अश्तद
यानी बेचैन बेकरार हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। और फिर आप सल्लम से पूछते हैं, आप सल्लम कुछ ट्रेनिंग देते हैं, कुछ दुआ सिखाते हैं, फिर दुआ इस्तेमाल करते हैं, तब जाके अल्लाह ताला इन दो आयतों को हासिल करता है। मतलब हुआ कि इस कायनात की तख्लीक से 1000 साल पहले जो किताब लिखी गई थी उसमें अल्लाह ने पहले से अल्फाज लिखे थे। वो कालू, उन लोगों ने कह दिया कि अल्लाह हमने तेरे अहकाम सुन लिए, तेरी इताअत कर ली। कब लिखा था अल्लाह ने ये? 1000 साल पहले किताब में इन दो आयतों को अल्लाह ने लिख दिया था। इस पे आप अंदाजा कर सकते हैं अल्लाह का इल्म क्या है। लोग तकदीर के तालुक से बहुत बड़े सवालात के अंदर मुनहमिक हैं, कन्फ्यूजन में, तकदीर क्या है, तकदीर क्या है, तकदीर क्या है, जो लिखा होता रहता है, हम क्या मजबूर हैं इस तक। तकदीर को अगर ये इक्वल टू अगर लगा दें, तकदीर इक्वल टू अल्लाह का इल्म, बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। तकदीर इक्वल टू, तकदीर मसावी है अल्लाह का इल्म। तकदीर क्या है? अल्लाह का इल्म है। अल्लाह को जो कुछ मालूम था अल्लाह ने तकदीर में लिख दिया। अब जो कुछ हो रहा है अगर वो तकदीर के मुताबिक हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि किसी पर जुल्म हो रहा है, अल्लाह लिख दिया इसलिए हो रहा है। जुल्म नहीं है, ये अल्लाह का इल्म है। तो हैरत अंगेज बात क्या है, अल्लाह ने अपने अर्श के नीचे से जो खजाना है उस बा उसके अंदर अल्लाह ने ये आए थे सहाबा की परेशानी से कई साल पहले अल्लाह ने लिख दिया था। क्या था? वकालू समिना वअतअना, ऐ हमारा रब हमने सुन लिया, हमने इताअत की। गुफरानक रब्बना, ऐ हमारा रब हमें बख्श दे। वो इलैकल मसीर, और हमें तेरी तरफ आना है। इसमें चार चीज़ों का जिक्र है जो ईमान वालों की सिफत होती है। ईमान वालों की सिफत, अगर कोई शख्स चाहता है कि वो मोमिन बंदा बने, वो उस तरह का ईमान ले आए जिस तरह सहाबा ईमान ले आए थे, इस बात की कोशिश करना चाहता है कि वैसा ईमान ले आए जिस तरह सहाबा का ईमान था, तो वो इस आयत पर, इस आयत के टुकड़े पर अमल करें। क्या है? समीना, सबसे पहली सिफत ये पैदा करें कुरान मजीद की आयतें, अहादीस मुबारक का सामने आ जाए, सुने। सबसे पहले क्या करें? सुनने की सिफत पैदा करें। समीना, मैंने सुन लिया, पहले सुनने की सिफत। आज ये सिफत पाई नहीं जाती। आप सल्लम ने कहा कि मेरी अहले किताब में से यहूदियों के 71 फिरके हो गए, मेरी उम्मत और ईसाइयों के 72 फिरके हो गए, और मेरी उम्मत के 73 फिरके होंगे, 73। उसमें से हर फिरका जहन्नम में जाएगा सिवाय एक फिरके के, जो कि नाजी होगा, नजात पाने वाला होगा। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल, नजात पाने वाला फिरका कैसा होगा, कौन सा होगा? आप सल्लम को अगर अल्लाह तआला चाहता तो किसी एक जमात का नाम लेकर वही नाजिल कर सकता था, वो फला जमात है जो नजात पाने वाली है, किसी एक जमात का नाम ले लेता था। और आसम ने किसी जमात का नाम नहीं लिया, बल्कि सिफत बतलाई, एट्रीब्यूट, खसूसियत, कैरेक्टरिस्टिक बतलाया उसका। क्या कहा? वो लोग होंगे जो मा अना अलैही वो अस्हाबी, वो जो नजात पाने वाला फिरका, वो उस चीज पर होगा जिस पर आज मैं और मेरे सहाबा है। बाउंड्री लाइन, बाउंडेड टू, किससे ये मुकैद होंगे? सिर्फ उन्हीं चीजों को मानेंगे जो जिस पर आप सल्लम, जिसको आप सल्लम ने माना, उन्हीं चीजों को मानेंगे जिसको सहाबा कराम ने माना और अमल किया। मा अना अली, उसी चीज, उन्हीं चीजों पर, उन्हीं उसूल जवाबित पर, उन्हीं कवायद पर, उन्हीं अहकाम पर होंगे जो आज जिस पर आप सल्लम और सहाबा थे। इस सिफत बतलाई ना। अब सहाबा की सिफत अल्लाह ताला यहाँ पर क्या बतला रहा है? ये कहते हैं हमने सुन लिया, हमने इताअत कर ली, अल्लाह हमें बख्श दे और हम तेरी तरफ आने। तो मालूम हुआ कि नजात पाने वाला जो फिरका है, नाजी फिरका, उसकी ये सिफत है कि सबसे पहली सिफत क्या होगी? वो कहते समीना, जब भी कुरान मजीद की आयत आए, जब भी अहादीस मुबारका की, जब भी अहादीस मुबारका उसके आगे पेश की जाए, वो सबसे पहले सुनता है और कहता है मैंने सुन लिया, अकल नहीं दौड़ाता है। अब आप आजमाओ,
जितने जमात फिरते आपके जहन में आए उनसे आजमाओ, कुरान की आयत पेश करो, देखो कौन ध्यान से सुनता है। हदीस मुबारका पेश करो अलग अलग अंदाज से, अलग अलग एंगल से, खास तौर पर वहां आजमाओ जहां मालूम है कि ये मसला ये नहीं मानता है, वहां पर कुरान की आयत रखो आजमाने के लिए। कुरान की आयत और हदीस किसी के मसला, किसी के मनहज, किसी के फिरके के लिए नहीं बना है, वो अपनी जगह पर है। लोगों ने मसला फिरके बना लिए अपने हिसाब से, जबकि इस्लाम कुरान और हदीस अपनी जगह पर है। आजमा के देखो, बहुत सारे लोग आपको ऐसे मिलेंगे, गुमराह फिरके ऐसे मिलेंगे कि उन्हें कहा जाए कि फलां कुरान की आयत है, मत सुनो मत सुनो, वो तुम्हारे मसलक के हिसाब से, क्या कहते हैं तुम्हारे मसलक, अगर सुनना ही वही आयत तो हमारे हिसाब से सुनो, अरबी वही है जो तुम बयान करना चाह रहे, वो तर्जुमा वो नहीं जो तुम्हारे पास है, तर्जुमा ये है। क्या करा, आयत सुनना नहीं चाहते जैसी है, बल्कि वैसा सुनना चाहते जैसा खुद का दिल चाहता है, जैसा खुद का मसला, खुद का फिरका चाहता है। कुरान क्या, इसी तरह अहादीस मुबारका पेश करने जाओ, अरे वो हदीस मत सुनो हमको, हमारे पास नहीं है वो हदीस, हमारे इमाम पास नहीं चलती वो हदीस, हमारे मसलक हमारे फिरके में हदीस नहीं है, मत सुनाओ, सीधा बोलते मत सुनाओ। अगर जबरन अगर सुना दिया जाए हदीसे तो फौरन उसकी तावीलें करना शुरू करते, तावील, अरे उसका मतलब ये नहीं है, उसका मतलब वो नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, ऐसा हो गया था, वैसा हो गया था, ऐसे मिसाल के तौर पर एक ऐसे जहन में आगा मसला तो बयान कर रहा हूं, एक नहीं दो ने कही हदीस, क्या सल्लम के जमाने में खवातीन हजरात सल्लम के साथ मस्जिद नबी में नमाजें पढ़ा करती थी, बहुत मशहूर मसला, इख्तलाफी हो गया है, क्यों इख्तलाफी हुआ, आप सल्लम के जमाने पहले मर्द हजरात नमाज पढ़ रहे हैं, उसके बाद बच्चे पढ़ रहे हैं, उसके बाद औरतें पढ़ रही हैं, यहाँ तक के अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का दौर, उमर बिन खत्ताब का दौर, उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु का दौर, अली रज़ियल्लाहु अन्हु का दौर, कई दौर गुजरते हैं औरतें मस्जिद जाकर नमाज पढ़ती हैं। आज ये मसला इख्तलाफी क्यों हो गया, चाहे हदीस किसी आगे पेश करने जाओ, अरे मत सुनो हम, हमारे पास बहुत सारे हदीस ऐसी है जिससे औरतों को नमाज नहीं पढ़ने के बारे में मिलता, पर कभी पेश नहीं करेंगे, पेश करेंगे भी तो हवाले नहीं रहेंगे, हवाले रहे भी तो अरबी मतन ही नहीं रहेगा, अरबी मतन रहेगा भी तो किस हदीस की किताब का है ये नहीं रहेगा, ऊपरी ऊपरी उड़ती उड़ती बातें रहेंगी, जैसा अरे वो नहीं क्या उमर रतन के ज़माने में उमर रतन ने कंकर मारकर अपनी औरत को रोक दिए थे, अब पूछो कहाँ है अरबी मतन के साथ बताओ किस हदीस की नंबर, नहीं मालूम रहेगा, नहीं मालूम रहेगा। अच्छा जब ये सही हदीस से पेश करने जाओ तो क्या कहेंगे, मत सुनाओ, पहली बार सुनाए भी तो अरे ये हदीस आप सब के ज़माने में थी, आप सब ज़माने तक ही था वो अमल, उसके बाद वो अमल ख़त्म हो गया, अब उसकी ज़रूरत ही नहीं है। ऐसे तो कईयों मसाइल आप सल्लम के ज़माने तक महदूद कर दिया, उसके बाद ख़त्म ही कर दिया, उसके बाद है ही नहीं, उसके बाद है ही नहीं। जैसा कि एक मसला ये भी है कि कुरान मजीद और हदीस मुबारका को पढ़ने समझने गौर फिक्र करने और इसके अंदर से मसाइल निकालना, जिसको इज्तिहाद कहते हैं, इस्तिंबात कहते हैं, क्या कहा, अरे एक दौर था उस दौर तक ही वो ख़त्म हो गया, अब इज्तिहाद का दरवाज़ा क़यामत तक के लिए बंद हो गया, अब कोई कुरान पढ़ेगा भी नहीं उसमें से नए मसाइल निकालेगा भी नहीं, हदीस से पढ़ेगा भी नहीं उससे नए मसाइल निकालेगा भी नहीं, ऐसा कैसा, तब कुरान कयामत तक रहेगा, हदीसें कयामत तक रहेंगी तो मसाइल भी कयामत तक आएंगे, तो क्यों ना उसमें गौर फिक्र किया जाए। हाँ, हर आम और खास न करे, जो इस मैदान के माहिर है वही करे, इसको इज्तिहाद कहते हैं, इसको इस्तिंबात कहते हैं, इसको बंद कर दिया। इसी तरह बहुत सारे मसाइल हैं, जैसा कि जो मैं ये बातें इसलिए दे रहा हूँ, समझना, सुनने की सिफत सिर्फ उसी फिरके में होगी जो नजात पाने वाला कुरान और हदीस मुबारका आ जाए। इन दो चीज़ों का बार बार क्यों जिक्र कर रहा हूँ, आसा सलम ने खुद कहा है मोहतम मालिक और बाकी कहती इस लोगों में तुम्हारे दरमियान दो ही चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह किताब, दूसरे उसके नबी की सुन्नत, दो ही चीज़ें हैं, तीसरी चीज़ है ही नहीं, न तीन किया जाए न दो में से एक निकाला जाए, दोनों तरीके से गुमराही मुकद्दर हो जाएगी। तो सुनने की सिफत सिर्फ नाजी नजात पाने वाले फिरके में होगी, जैसा कि बहुत सारी अहादीस है जो कि इख्तलाफी बन चुकी है, जबकि इख्तलाफी है ही नहीं।
अभी कुछ ही दिनों बाद, महीनों नहीं कुछ ही दिनों बाद रमज़ान आने वाला है। रमज़ान में रोज़े की नियत कैसे की जाए? अब आप एक नहीं दो नहीं 10 हदीसें रखो, सही हदीसें कि नियत कहते दिल के इरादे का नाम। और इसके साथ ये भी रखो कि देखो आप सल्लम का ज़माना गुजरा, हदीस की मशहूर 15 किताबें और 70 से ज़्यादा हदीस किताब, एक भी हदीस में इस बात का जिक्र नहीं है कि रोज़ा रखना हो तो ये दुआ पढ़े, ये नियत करे, अन तसूमो गदन लिल्लाहि तआला मिन शहर रमज़ान फला फला फला, नहीं है। बोलो अरे बताओ मत हमको, हम तो वही करेंगे जो मिल रहा हमको, सुनने की सिफत नहीं, सुनेंगे भी नहीं। सही हदीस है भैया, नियत नहीं है तो भी नहीं सुनेंगे, और हर बार सुबह सहरी में उठेंगे और बोलेंगे कल की नियत करता हूँ, जबकि मगरिब के बाद तो दूसरा दिन निकल चुका है, मगरिब के बाद तो दिन निकल चुका है, फिर भी कल के रोजे की नियत करते हैं हमेशा, कल के रोजे की, यानी आखिरी 29वां अगर रोजा है या 30वां रोजा है तो ईद के दिन की नियत करते कि मैं ईद के दिन की रोजे की नियत करता हूँ। अब समझाओ, नहीं समझ में आती बात, क्यों सुनने की सिफत नहीं है। और दूसरी, बाज लोगों में होती है, सुनते हैं मगर उसमें गलतियां निकालने के लिए, वो अतअना मोमिन की सिफत, नजात पाने वाले फिरके की सिफत क्या है? इताअत करना, अकल नहीं लगा रहा। हाँ, ये कुरान क्या है, मैंने मान लिया, ये हदीस है सही हदीस है, मैंने मान लिया, इताअत कर ली, भले ही मुझे समझ में नहीं आ रहा है, हो सकता है मेरे से अमल फिलोक नहीं हो रहा होगा, मगर ये हक है। अतअना इताअत करना, ये क्या करते हैं, सुन तो लेते हैं मगर बाद में तावीलें करते हैं, उसके अंदर चोर रास्ते निकालते हैं, उसके अंदर ऐसे ऐसे मसाले निकालते हैं कि सही बात भी झूठ बन जाती है। ये क्या है, मोमिन की नजात पाने वाली फिरके की सिफत नहीं है। दो चीज़ें हो गई, समीना वातना। तीसरी सिफत जो ईमान वालों की नजात पाने वाले फिरके की है वो है गुफरानक रब्बना। ये मानते हैं कि हम इंसान हैं, मिट्टी से पैदा किए गए, हमसे गलतियां होना ही होना है। देखो बहुत बड़ा अकीदा है, आयत बहुत बड़ा अकीदा दे रही है ईमान वाले की और नजात पाने वाले फिरके की। इनका क्या अकीदा है, हर इंसान खताकार है, गलती किसी भी इंसान से हो सकती है, इसलिए तो गुफरान का रब बना है, ला हमें बख्श दे, हमारा रब बख्श दे। बख्शिश कौन मांगता है, मगफरत कौन मांगता है, मौजरत ख्वाह कौन होता है, जिससे गलती होती है, गलती होने के इम्कानात होते हैं। अब अगर कोई अकीदा रखे अम्बिया के अलावा किसी और के ताल्लुक से, अम्बिया से भी गलती होती है मगर वो मासूम अनिल खता होता है, अल्लाह ने पहले माफ़ कर दिया होता है, अम्बिया के अलावा किसी भी हस्ती के तरफ से ये अकीदा रखे कि उनसे गलती हुई ही नहीं है, तो वो ईमान वाला कहाँ हुआ, वो नाजी नजात पाने वाले फिरके में कैसा हुआ? हमने बहुत सारे लोगों का देखो भाई ये फिकही मसला है, ये मसला फला कुरान के आयत के खिलाफ है, फला सही हदीस के खिलाफ है, इमाम साहब का ये मसला इसको गलत बोल रहे, इतने बड़े इमाम उनका मसला गलत, तुम गलत हो सकते हैं, तुम्हारी पूरी जमात, तुम्हारा पूरा खानदान, पूरी दुनिया गलत, इमाम साहब का मसला गलत नहीं हो सकता। हमने कहा भाई ऐसा जोर जज्बे मोहब्बत में आकर मत कहो, तहकीक करके देखो, फला आयत के बिल्कुल बर खिलाफ अगर ये मसला मिल रहा है तो छोड़ेंगे नहीं, फिर भी पकड़े रहेंगे, नहीं नहीं, नहीं हमारे इमाम साहब साथ गलती नहीं हो सकती। अरे अल्लाह के बंदे, ईमान वाले नजात पाने वाले वही है जो ये कहे अल्लाह हमसे गलती हो सकती है तो हमें बख्श दे, हमसे गलती हो सकती है अल्लाह बख्श दे, हर हमसे गलती हुई अल्लाह बख्श दे। तभी तो आसूल सल्लम एक हदीस मुबारक में क्या कहते हैं, बुखारी मुस्लिम की हदीस मुत्तफकुन अलैह, आसूल सल्लम कहते हैं कि जब मुज्तहिद इज्तिहाद करने वाला किसी में, किसी मतलब कोई काजी फैसला करने वाला हाकिम बादशाह कोई फैसला करे, गौर फिक्र करने के बाद कुरान मजीद और हदीस मुबारक में गौर फिक्र करने के बाद अगर उसका फैसला सही निकला तो उसको दो अजर मिलेंगे, एक उसका सही फैसला होने की वजह से, दूसरा उसकी कोशिश की वजह से। और अगर उसका फैसला किसी वजह से, वो ऐसे थे इंसान, देखिए गलती हो जाए, उसका फैसला गलत निकला, यानी उसने फतवा गलत दिया, किसी मुफ्ती का फतवा गलत निकला, मुस्तहिद का इस्तेहाल गलत निकला, असलम कहे तब भी उसको एक अजर मिलेगा, किस बात का, उसकी कोशिश का। ये क्यों कहा था सलम ने, गलती हो सकती है। अब लोग कहते नहीं साहब उनके सारे मसले ओके हैं, जबकि हकीकत में किताबों में देखा जाए तो उस्ताद हैं,
उनके शागिर्द हैं, उस्ताद का फतवा अलग है, शागिर्द का फतवा अलग है, दोनों आपस में टकरा रहे हैं, फिर भी लोग कह रहे हैं नहीं मेरे भी उस्ताद की बात हमेशा सही। अरे किताबें देखो, पढ़ो, मसाइल पढ़ो, देखो, तहकीक करो। तहकीक नहीं करना चाहते, ये क्या है? गुफरान रब्बना, ईमान वालों की ये सिफत है, नजात पाने वाले की ये सिफत है। वो ये कहते हैं ला हम गलती से भरे हुए, तो हमें बख्श दे। मगफिरत सबसे पहले मांगते हैं। और आपको मालूम है ईमान वाले की सिफत यही है कि गलती करो या ना करो, आपके अपने रब के आगे रोते रहते, मगफिरत मांगते रहते। ऐसे नहीं है कि जब गलती होंगी तब मगफिरत मांगेंगे, नहीं, हमेशा मगफिरत। यहाँ तक कि अल्लाह तआला ने दाऊद अलैहिस्सलाम के तालुक से बड़ी प्यारी बात कही, कहा वो आबदा मुनीब थे, है नी, बार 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 पलटने वाले बंदे थे। ज़रा एहसास हुआ कुछ तो भी होगा गड़बड़, फौरन अल्लाह के रुजू किया, रोने लगे, गिर जाएंगे, माफ़ी मांगने लगे दाऊद अलैहिस्सलाम। ये तो सिफत है अंबिया की। वो सारे फिल खैरात, नेकियों में दौड़ने वाले थे। अंबिया की सिफत अल्लाह ने पाई, ईमान वालों की सिफत आई। और आखिरी जो सिफत है वो इलैकल मसीर, क्या है ये? अल्लाह हम सब तेरी तरफ आने वाले हैं। यानी ये कुरान की आयत, ये हदीस है, इससे ये मसला निकला, हमने सुन लिया, समझ में नहीं आ, हमने इताद भी कर ली, हालांकि हमको हमारे अकल में बात नहीं बैठ रही है। अल्लाह इस पर हम अमल करना शुरू कर देंगे, हो सकता है हमसे गलती हो तो हमें बख्श दे। और इस बात का अकीदा रखते हैं कि हम तेरे पास आने वाले हैं, हमारी इस कोशिश पर अल्लाह हम पर रहम कर और हमें बख्श दे, क्योंकि हमने देख तेरी आकाम सुन लिए, तेरे नबी की बातें सुन ली, उसकी इताअत कर ली, हमसे जितना हो सकता उतना हमने अमल किया, तुझसे मगफिरत भी मांगी। अल्लाह हम पर रहम करके हमें बख्श दे कि तेरे पास आना है हमको। ये नजात पाने वाले फिरके की सिफत। जो गुमराह फिरका है उसकी क्या सिफत है? पहली बार सुनते ही नहीं, जबरदस्त सुनाया जाए तो उसमें तावीले करते, इताअत नहीं करते। और दूसरी बात, अपनी गलती में कभी मगफिरत नहीं मांगेंगे, हमारी ये गलती है, मगफिरत कभी नहीं मांगेंगे, नहीं मांगेंगे मगफिरत। ऐसा एक बहुत अच्छी बात याद आ रही तो बयान कर रहा हूँ आपके आगे, कि हदीस किताबों में आता है कि आप सल्लम ईदैन के दिन हमेशा सबसे पहले जो काम करते थे, याद रखिए इस हदीस को, बुखारी मुस्लिम तिरमिजी अनगिनत हवाले दे सकता हूँ, आप सल्लम ईदैन के दिन सबसे पहला जो काम करते थे वो नमाज थी। क्या है, कितनी हदीस है बताऊँ इस ताल्लुक से, कितनी? सबसे पहला जो काम करते थे वो क्या है? नमाज, सबसे पहला नमाज। उस वक्त तक लोग जमा हो ना हो इससे कोई मतलब, लोगों को ये बात समझ में नहीं आई, हजम नहीं हुई, क्या करते हैं? नमाज बाद में खड़ी होती है, सबसे पहले बयान होता है। लोग बोलते वो खुतबा नहीं है, अरे खुतबा कहते हैं खिताब करने को, कम्युनिकेट करने को, खड़े रह के लोग जमा हो, इंटरेस्ट पैदा हो, लोग जो पहले आए हो बोर नहीं होना, इसलिए कुछ तो भी सुना हो, किससे, कहानियाँ, वाक़यात, कुरान की आयतें, हदीसें, बयान, ज़बरदस्त एक घंटा होता है हर, ज़्यादातर मस्जिद में आप गौर कर सकते हैं, उसके बाद नमाज खड़ी होती है, उसके बाद अरबी में खुतबा होता है। लोग समझते ये सही तरीका है, ये सुन्नत के खिलाफ है। यहाँ तक के बुखारी की हदीस में ज़बरदस्त वाक़या सल्लम के ज़माने के बाद का मिलता है कि एक सहाबी रसूल बैठे हैं मरवान, हाकिम मरवान के दौर में, उसने क्या किया, फौरन ईद के दिन खुतबा देने के लिए खड़ा होकर मेंबर पर चढ़ना शुरू किया। सहाबी रसूल ने उसका कुर्ता पकड़कर खींचा और कहा कि रुक जा, कहा कि आप सल्लम इस दिन हमेशा सबसे पहले नमाज पढ़ते थे, खुतबा नहीं देते थे, हट छोड़ दे, लोग नमाज पढ़ने के बाद भाग जाते हैं, कोई मेरी बात नहीं सुनता। क्या कहा? लोग नमाज पढ़ने के बाद भाग जाते हैं, कोई मेरी बात नहीं सुनता, इसलिए सबसे पहले मैं मेरी बात सुनाऊंगा। साल में एक बार तो आते हैं लोग, ये 360 के मुसलमान है ना, एक खाट के मुसलमान, 360 के मुसलमान, आठ के मुसलमान, जो आठ का आठ है, एक तो कुरते बिल्कुल ठाट के मुसलमान, पढ़ेंगे ही नहीं फिर मुसलमान, ये 360 के मुसलमान है, कभी कभार आते हैं, इनको सुनाने दो। खड़े हो गया साहिब रसूल को इतना नापसंद आया कि उठ के चले गए, वहां से उठ के ही चले गए, क्यों? सुन्नत के खिलाफ अमल हो रहा था। अब ऐसा अमल कहाँ कहाँ नहीं देखेंगे आप समझो, अरे नहीं करना भाई, सबसे पहले नमाज क्या होता, अच्छी चीज है, अच्छा लोग सुनेंगे तो क्या गलत है इसमें? और लोग जो पहले एक एक घंटा आके पहले बैठ रहे हो, बोर हो जाते हैं, लोग एंटरटेनमेंट के लिए दीन समझ रखा है क्या? एंटरटेनमेंट के लिए तुम्हारे खुतबे और खिताब और बयान थोड़ी होते, दीन दीन है अमल करने के लिए, लोग नहीं सुनते। तो ये नजात पाने वाली सिफत
नाजी फिरके वाले की क्या है कि वो क्या करते हैं, अल्लाह के आगे हाजिर होने का और खौफ और डर होता है, इसलिए गलतियाँ नहीं करते, इसरार नहीं करते अपनी गलतियों पर। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद को समझने